वो संस्कृत में पशु पक्षियों की बोलियों के बारे में बताने जा रहा हूँ। कुक्कुराह वुक्कन्ति, कुत्ते भौंकते हैं। काकाह कायन्ति, कौवे काँय काँव करते हैं। गर्दभाह रासन्ते, गधे हींगते हैं। खगाह चीवन्ते, पक्षी चूँ चूँ करते हैं। बिडालाह शीवन्ति, बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती हैं। सिंहाः गर्जन्ति, सिंह गरजते हैं। सर्पाः फुत्कुर्वन्ति, सांप फुफकार मारते हैं। दर्दुराः रुवन्ति, मेढक टर टर करते हैं। और गावः रभन्ते, गाय माँ माँ ऐसे करके बोलती हैं।